अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल चौधरी आटोज़ एंड डेकोरेशंस। तो आज बारिश का मौसम है तो इस वजह से फ्री थे। मैंने सोचा चलो वेदर के रिलेटेड वीडियो बनाए, पार्ट्स के रिलेटेड पहले ही बहुत वीडियोस हैं बनाई हैं, उस पर आप लोगों ने अच्छा रिस्पॉन्स दिया था, आपको बहुत शुक्रिया। तो आज के वीडियो को भी लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। तो आज मौसम बहुत प्यारा बना हुआ है, बारिश का मौसम है, 3-4 दिन से भी मौसम ऐसा ही चल रहा है। तो लोग देखें रक्शे वगैरह काम में लगे हुए थे अपने वो भी बाहर खड़े करके खुद दुकानों में बैठे हैं बारिश तेज़ होने की वजह से। तो ये साथ हमारे दुकान है जी, जो गंदम की कटाई करने के लिए मशीनें इस्तेमाल होती हैं, वेपर हमें जिन्हें कहते हैं पंजाबी में भी और उर्दू में वेपर का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो ये साथ रिपेयरिंग के लिए आई होती हैं। तो ये रिपेयरिंग कर रहे थे, तो बारिश तेज़ होने की वजह से ये भी बाहर छोड़ के खुद अंदर भाग गए हैं। तो मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा भी बना हुआ है, ठंडा भी है, लेकिन जो किसान नज़र आता है वो परेशान है कि मौसम बारिश की वजह से जो गंदम है वो उसका नुकसान ना हो जाए। तो बाकी अल्लाह पाक रहम करे, रहमत की बारिश दे और इनके लिए आसानी पैदा करे। तो ये साथ ट्रैक्टरों के भी है और हमारा भी साथ ये दुकान है हमारी भी है। तो ये भी हम जो है ट्रैक्टर्स का भी काम करते हैं। मेरे वालिद साहब जो है ट्रैक्टर लेबार्ट्री यानी डीजल लेबार्ट्री आ जाता है, उसमें ट्रैक्टर के पंप वगैरह का काम आ जाता है। तो उसके मुतालिक भी हम आपको अपडेट देंगे। तो ये आज की वीडियो स्पेशल बनाई थी मैंने मौसम के रिलेटेड। मौसम बहुत अच्छा था, ठंडा मौसम हो गया। तो काफ़ी 3-4 दिन से मौसम ऐसा ही है, यानी कि ना लोग भाजी कुछ लोग बैठे हुए हैं मोटरसाइकिल बाइक्स कारों वगैरह वाले जो वो चलते जा रहे हैं। तो दूसरे मोटरसाइकिल वाले बेचारे रुके हुए हैं बारिश ज़्यादा होने की वजह से। तो कोई सफ़र कर रहे हैं, लोग आ रहे हैं, कोई जा रहे हैं। तो मैंने सोचा चलो आज हम भी